नज़ला, खांसी, बुखार सीज़नल जब प्रॉब्लम होते हैं तो उसमें कभी भी वायरल इन्फेक्शन में एंटीबायोटिक का इस्तेमाल नहीं करते। एंटीबायोटिक का इस्तेमाल जब भी आप करेंगे वायरस इन्फेक्शन में तो आपको एक तो असर नहीं होगा, दूसरे आप लंबे बीमार हो जाएंगे। वजह क्या है? वजह यह है कि इम्यून सिस्टम पहले ही बॉडी का डाउन है, इसीलिए वायरल इन्फेक्शन ने अटैक किया, लेकिन आपने डाल दिया अपनी बॉडी को एंटीबायोटिक पे तो आप ठीक नहीं होंगे बल्कि और कॉम्प्लिकेशंस हो जाएंगी। लिहाजा वायरस का टाइम होता है 10-12 दिन, 15 दिन। होम रेमेडीज़ करें, केयर करें, ठंड से ख़ुद को बचाएं, कहवे यखनी पिएं, खुद ब खुद आप ठीक हो जाएंगे।